अस्सलामुअलैकुम। गुलाम मुस्तफ़ा चैनल की तरफ से आप लोगों को खुश आमदीद। तो नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में पे हाज़िर हैं। तो ये किचन की एक ठंडे और गर्म की वायरिंग है। स्टार्टिंग हमारे काम की यहाँ से होती है, तो इसकी वीडियो मैंने कहा क्यों ना आपके साथ शेयर की जाए। जैसा कि आप देख रहे हैं सामने दो पॉइंट आपको नज़र आ रहे हैं, ठंडा और गर्म। और ये हमारा सिंक है सामने बिल्कुल। तो नीचे वेस्ट पाइप आपको नज़र आ रहा है। अब आपको सारी तफसील दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ से हमारे पॉइंट शुरू होते हैं। तो यहाँ तक आके इनको हमने नीचे कर लिया है। पाइपों को नीचे उतार के ज़मीन के अंदर अंडरग्राउंड जिसे हम कहते हैं। तो दोनों लाइनें अंडरग्राउंड हैं। आपको नज़र आ रहा होगा वाज़ेह, मुकम्मल तौर पे ये अंडरग्राउंड है दोनों पाइप। जो मेन लाइन है वो है 32 mm की, ठंडे वाला पानी जो है ठंडी लाइन। तो गर्म वाली जो है वो 25 mm की है। तो थोड़ा सा नज़दीक करके आप दिखाते हैं। तो एक आपको वेब काक नज़र आ रहा है। तो एक पॉइंट ये है हमारा। आगे हमारे दो पॉइंट हैं वाश बेसिन के। ठीक है, तो टिकाक हमने लगाए हुए हैं, को नज़र भी आ रहा। तो ये हमारे एक वेब काक का पॉइंट, दो वाश बेसिन के। तो अब हम आपको आगे लेके चलते हैं। बाथ के अंदर सीधे यही दोनों पाइप अंदर आ गए। यहाँ पर हमारा सिर्फ एक पॉइंट है सीट का। ठीक है, सीट आपको नज़र आ रही है और ये आपको पॉइंट नज़र आ रहा है सामने, बेब खाक लगी हुई है। आपको लिए चलते हैं अगले बात की तरफ। तो यहाँ पे भी आपको वही दोनों सेक्शन लाइनें, ठीक है, नीचे वाली 32 mm की और जो ऊपर वाली है वो 25 mm की है। ठीक है, तो यहाँ पे ठंडा और गर्म दोनों पॉइंट हैं। ये है जी हमारा शावर मिक्सर। तो जैसा आपको नज़र आ रहा है तमाम की तमाम वायरिंग जो है वो अंडरग्राउंड है। तो कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जी, अब आपको लेके चलते हैं गीज़र के पॉइंट जो हैं उनकी तरफ। ये बॉयलर के पॉइंट हैं दोनों। तो को सारा व्यू दिखाते हैं। ठीक है, अब आगे आपको लेके चलते हैं मोटर की तरफ। ठीक है,
इसको नज़र आ रही है डीप वेल पंप का कनेक्शन भी हमने किया है, तो नज़र आ रहा है। ये हमने एक पॉइंट लगाया डायरेक्ट पानी के लिए, ठीक है। तो ये भी सारा अंडरग्राउंड पाइप है। अच्छा, ये हमारा जो है ना वो बॉयलर पड़ा है, जो सामने आपको नज़र आ रहे हैं 2 पॉइंट बॉयलर के, ठीक है। ये हमारा बॉयलर पड़ा है, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं इसको ऐसे ही फेंका हुआ है।